My dear students, get ready for today's EVS class. Students, do you remember what we have learned in our last class? Yes, we have learned in our last class that we can hear any sound with our ears. Clear, students? Students, what are the different sounds you hear at home? So ऐसे कौन कौन से different sounds होते हैं जो आप कहीं भी अपने आसपास या अपने घर पे सुनते हो? विच इज़ अ साउंड दैट यू लव टू लिसन, और ऐसी कौन सी साउंड होती है जो सुनने में आपको बहुत अच्छी लगती हैं? वाई डू यू लाइक लिसनिंग इट? सो स्टूडेंट्स, लेट्स डिस्कस द आंसर्स. साउंड्स दैट वी लाइक टू हियर एंड एंजॉय आर कॉल्ड प्लीजेंट साउंड. सो जो साउंड हमें अच्छी लगती हैं और हम उन्हें इंजॉय करते हैं, दैट आर कॉल्ड प्लीजेंट साउंड्स लाइक chirping of birds and raindrops. Clear, students? Next one is sounds that we do not like to hear are called unpleasant sounds. So जो sound हमें अच्छी नहीं लगती, they are unpleasant sounds like the horns of vehicles. So vehicles के horns जब blow हो रहे होते हैं लगातार तो वो हमें irritate करते हैं. We feel irritated. So this sound is called unpleasant sound, जो हमें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती सुनने में. Students, as you know, we are doing block 8 sounds I hear, and today we will learn about pleasant and unpleasant sounds. So students, now listen carefully. This is a sound. I made the sound, and if I tap my hand hardly, then you will listen the sound. So you will listen the sound. Now students, here are some questions. How did we make sound? So हम sound कैसे कर सकते हैं या हमने sound को कैसे किया? I hit the table, so I make the sound. Next one is, what is a loud sound? So students, let's discuss the answers. We hit or blow or pull a string to make sound. So हम कैसे sound make कर सकते हैं? हम किसी थिंग को हिट करके या ब्लो कर सकते हैं या फिर स्ट्रिंग को पुल कर सकते हैं, साउंड मेक कर सकते हैं इन सारी चीज़ों से. नेक्स्ट वन इज़, इफ़ वी हिट अ थिंग हार्डर और ब्लो स्ट्रोंगर और पुल अ स्ट्रिंग स्ट्रोंगर, द साउंड इज़ लाउडर. तो साउंड कैसे लाउड हो जाएगी? जब हम ज़्यादा हार्ड तरीके से हम जब हिट करेंगे. सो यू विल लिसन. आई एम हिटिंग द टेबल slowly, but now I am hitting the table hardly. So you can listen the difference between the sounds. Okay students? Now students, do you know sounds which have a high volume are called loud sounds? जिसकी भी वॉल्यूम हाई होती है ना, that is called what? Loud sound. Loud sound जिसकी वॉल्यूम हाई होगी. अदरवाइज वी कैन कॉल दैम सॉफ्ट साउंड्स. इफ़ अ साउंड हर्ट्स आवर ईयर्स, अगर कोई साउंड हमारे ईयर्स को हर्ट कर रही है, वी कॉल इट एन अनप्लीजेंट साउंड. एज यू कैन सी इन द पिक्चर, द वॉल्यूम इन द हेडफोन्स इज हर्टिंग द बॉयज ईयर्स, सो इट इज़ अ अनप्लीजेंट साउंड. बाय रिड्यूसिंग द वॉल्यूम ऑफ द साउंड वी कैन मेक द साउंड लेस लाउड, और वो प्लीजेंट भी हो जाएगी. अगर हम साउंड कम कर देंगे तो वो साउंड जो है, वॉल्यूम कम कर देंगे तो वो साउंड प्लीजेंट भी हो जाएगी और कम लाउड रहेगी. आई होप इट इज़ क्लियर टू यू ऑल. सो मूविंग टू आवर नेक्स्ट स्टेप, हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन. क्वेश्चन इज, वाई डू वी क्लोज आवर ईयर्स व्हेन वी हियर अ लाउड साउंड? सो जब भी हम कोई लाउड साउंड सुनते हैं तो हम अपने ईयर्स को क्लोज क्यों करते हैं? वाई? So let's discuss the answers. Loud sound hurts our ears. We close them so that either the sound does not reach our ears or the volume of the sound becomes less. So हम क्यों क्लोज करते हैं अपने ईयर्स को? क्योंकि लाउड साउंड हमारे ईयर्स को हार्म कर रही होती हैं. सो हम उन्हें क्लोज कर लेते हैं ताकि या तो वो हमारे ईयर्स तक साउंड ना पहुँचे या फिर साउंड कम हो जाए. I hope you understand the answer. Now students, please open your content book of EVS.
Lesson number 3, types of sound. So let's start reading. Some sounds that we hear are loud as we move near the source of the sound. So कुछ sounds होते हैं जिनके पास अगर हम जाएंगे तो उनकी साउंड लाउड होती जाएगी, इट बिकम्स लाउडर, और एक टाइम पे वो बहुत ज़्यादा लाउडर हो जाएगी. सम साउंड्स आर प्लीजेंट एंड सम आर अनप्लीजेंट. वी लाइक लिसनिंग टू प्लीजेंट sounds. Some examples of pleasant sounds are the playing of the guitar and the sound of music. So pleasant sound कौन सी होती है जो हमें अच्छी लगती हैं लिसनिंग करने में, जैसे कि गिटार की साउंड या फिर किसी म्यूज़िक की साउंड. Some examples of unpleasant sounds are the screeching of a car's tires on the road. So जब कार के टायर जो रोड पे स्क्रैच होते हैं वो साउंड भी बहुत अनप्लीजेंट होती है. एंड द लाउड नॉइस मेड बाय द फायर क्रैकर्स, और पटाखों की आवाज़ कितनी ज़्यादा लाउड होती है, वो भी अनप्लीजेंट साउंड होती है. क्लियर स्टूडेंट्स? सम मोर एग्जाम्पल्स आर प्लीजेंट साउंड्स, chirping of birds and the sound of rain. So these are the example of pleasant sound. Chirping of birds क्योंकि वो हमें अच्छे लगती हैं वो sound, and sound of rain. Next one is unpleasant sounds, honking of cars and the sound of squeaking chalk on a board. So chalk की जो sound होती है जब वो squeaking करता है ना board पे, तो वो sound भी बहुत unpleasant होती है. So students, I hope lesson is clear to you all. Now students, please look at the pictures. These are the pleasant sounds. This person is playing the pleasant music and bird is chirping. I hope it is clear to you all. Now we will read the keywords. First one is loud, pleasant and unpleasant. So you have to write these keywords in your notebook. Now it's time for worksheet. Name of our worksheet is pleasant and unpleasant sounds. So question number 1 is complete the table. What is the sound? Sound है. What or who is making the sound? So कौन सी thing ये sound make कर रही है? Yes, this one is ambulance. ये sound make कर रही है. And is it pleasant or unpleasant? Yes, this is unpleasant. What do we do when we hear the sound? We give way to the ambulance. तो हम ये साउंड सुन के क्या करते हैं, हम एम्बुलेंस को रास्ता देते हैं, वे देते हैं. आई होप इट इज़ क्लियर टू यू ऑल. नेक्स्ट वन इज़ द बॉय ब्लो कर रहा है ना, तो ये कौन सी थिंग में ब्लो कर रहा है? दिस वन इज़ फ्लूट. सो यू विल राइट हेयर फ्लूट. तो फ्लूट की साउंड कैसी होती है? प्लीजेंट होती है. सो यू विल राइट हेयर प्लीजेंट. एंड हम क्या करते हैं अगर हमें फ्लूट की साउंड सुनाई देती है? वी इन्जॉय द साउंड. हम इन्जॉय करते हैं इस साउंड को. सो यू विल राइट हेयर वी इन्जॉय. यहाँ पे स्पेस कम है, सो यू विल राइट प्रॉपरली. सो वी इन्जॉय द साउंड. नेक्स्ट वन इज़ बर्ड चर्पिंग कर रहा है ना, तो चर्पिंग की साउंड है ये. और ये है क्या, कौन सी थिंग साउंड कर रही है? बर्ड. बर्ड इज़ मेकिंग द साउंड. बर्ड की साउंड कैसी होती है? प्लीजेंट. एंड वी इन्जॉय दिस साउंड. नेक्स्ट वन इज़, ये आप देख सकते हो, देखो यहाँ पे थंडर हो रहा है ना, सो दिस इज़ द साउंड ऑफ थंडर. सो यू विल राइट हेयर थंडर. एंड दिस साउंड इज़ अनप्लीजेंट. एंड थंडर की साउंड जब हम सुनते हैं तो हम क्या करते हैं? वी क्लोज आवर ईयर्स. सो हम अपने ईयर्स को क्लोज कर लेते हैं. वी क्लोज आवर ईयर्स. आई होप दिस क्वेश्चन इज़ कंप्लीट टू यू ऑल. नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ हाउ डू वी नो अ कार इज़ कमिंग टूवर्ड्स अस? कि हमें कैसे पता चलता है कि कार हमारी तरफ आ रही है? बिकॉज व्हेन द कार इज़ कमिंग टूवर्ड्स अस, इट्स हॉर्न साउंड इज़ बिकम लाउडर. तो इसके हॉर्न की साउंड लाउडर हो जाती है. सो स्टूडेंट्स, यू हैव टू कंप्लीट दिस वर्कशीट. नाउ स्टूडेंट्स, यू हैव टू डू प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर 5. कविता wants to play music. What should she do so that she does not disturb other people in the house? Yes, she should control the volume of the music, and
शी शुड रिड्यूस द वॉल्यूम ऑफ द साउंड. ओके स्टूडेंट्स, सो उसको अपनी वो जो म्यूज़िक होगा उसकी साउंड को, उसकी वॉल्यूम को कम करना चाहिए. नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 6. वट आर सम लाउड नॉइजेज नियर योर हाउस. तो आपको बताना है कि आपके हाउस के पास में कौन सी ऐसी साउंड है वो जो बहुत ज़्यादा लाउड हैं. एंड वट आर सम सॉफ्ट साउंड्स यू कैन हियर देयर. और ऐसी कौन सी साउंड्स हैं वहाँ पे जो आप सॉफ्ट, जो कैसी सॉफ्ट साउंड है वहाँ पे जिनको आपको सुनना बहुत अच्छा लगता है. So you have to complete practice question number 5 and 6. Thank you everyone for watching this video.